हेलो नमस्कार, वेलकम टू एनसीईआरटीज लाइव इंटरैक्शन. दिस इज सिमरन सिंह. यू आर वॉचिंग अस थ्रू पीएम ई विद्या चैनल नंबर 11, और यू कैन ऑल्सो कनेक्ट विद अस थ्रू आवर यूट्यूब चैनल दैट इज एनसीईआरटी ऑफिशियल. बिफोर स्टार्टिंग आवर टुडे सेशन, लेट मी इन्फॉर्म यू अबाउट सम ऑफ द बेसिक डिटेल्स. इन केस यू फील लाइक इंक्वायरिंग अबाउट एनीथिंग रिलेटेड द सेशन, यू हैव एनी क्वेरीज, सो वी हैव आवर टोल फ्री नंबर दैट इज 8800440559. As today we'll be discussing about class 11th, so our official mail ID for class 11th is dth.class11@ciet.nic.in. So without taking much of your time, I'll quickly inform you that today we have the session for class 11th. Subject is painting, and our topic of discussion is quite interesting. We have Indian Art and Architecture, Method of Visual Interpretation, Part 2. And for that, we also have a guest with us. Let me introduce him to you. We have with us Mr. Ujjwal Ankur. Namaskar, sir. We welcome you to NCERT. Namaskar, sir. Thank you. Thank you for this warm welcome. Ji, sir. Sir is assistant professor and is currently serving at Satyam Fashion Institute, Noida. Sir has joined in from Noida. Let's learn more about this subject from sir itself. Yes, sir. Yeah. So, as we know that this is a part two, and we already discussed about this visual interpretation, method of visual interpretation of Indian art and architecture in earlier class as well. So it's an extended version of that. But I am not going to jump on the second part only. I will do some revision of the first part as well. So what we studied, humne kya sikha tha last time pe, that we studied the how to appreciate any kind of art. It can be painting, it can be sculpture, it can be architecture or anything. So if my slide is visible to you, then it is mentioned that first you should talk about when that art is being made, kab banaya gaya, then what, kya banaya gaya, then why, what was the purpose of that, then how, kaise banaya gaya, matlab ki what material artist had used in that very sculpture or painting or architecture, surface kya tha, material kya tha, basically media kya tha, kya unhone use kiya, aur finally technique, kis technique se banaye aur kaisa wo dikhta hai, uska style kya hai, style and technique. To ye पांच पॉइंट्स हैं जिसको हमें डिस्कस करना चाहिए जब भी हम किसी भी आर्ट वर्क को अप्रिशिएट करने जाएं. द फर्स्ट इज व्हेन, देन व्हाट, देन व्हाई, देन हाउ एंड देन टेक्निक एंड स्टाइल. कोई भी आर्ट वर्क, एनी आर्ट वर्क, लाइक इन लास्ट सेशन आई गेव यू एग्जांपल ऑफ सिंगिंग और म्यूजिक और एक्टिंग, एनीथिंग, द आर्टिस्ट नीड टू हैव अ सिग्नेचर स्टाइल. अगर सोनू निगम अगर मोहम्मद रफ़ी जैसा ही गाना गाएं तो उनकी पहचान नहीं होगी, और अगर अरिजीत सिंह सोनू निगम जैसा ही गाना गाएं तो उनकी पहचान नहीं होगी. तो फॉलोइंग द सेम थिंग इन विजुअल आर्ट, कि आर्टिस्ट शुड हैव देयर ओन सिग्नेचर स्टाइल. हर एक एरा में जो आर्ट बना है वो एक अलग तरह का बना है, हर एक आर्टिस्ट ने जो आर्ट बनाया है वो एक अलग तरह का आर्ट बनाया है. तो जब हम स्टाइल एंड टेक्निक के बारे में बात करेंगे तो हम यही बात करेंगे कि हाउ दिस आर्ट इज डिफरेंट फ्रॉम इट्स प्रीडिसेसर, और अपने कॉन्टेम्पररी जो दूसरे आर्टिस्ट हैं उनसे कैसे अलग है. वंस इट इज डिफरेंट देन इट विल डेफिनेटली मार्क द प्रेजेंस, और वेन दैट वेरी आर्ट वर्क विल मार्क द प्रेजेंस देन वी हैव टू अप्रिशिएट दैट. सो वी आर लर्निंग टूडे हाउ टू अप्रिशिएट इट एंड do visual interpretation. There are two kind of interpretation, visual interpretation, analytical interpretation. Analytical, पहले मैं थोड़ा बता दूं क्या होता है, कि analysis करते हैं हम कि इस symbol का क्या मतलब था, इस ये कहानी क्या थी इस artwork के पीछे, क्यों बनाया गया था, तो वो analytical है. That is again a very broad, और उसके लिए काफ़ी पढ़ाई करनी पड़ती है. लाइक इफ यू आर डीलिंग विद बुद्धिस्ट आर्ट, यू हैव टू टेक रेफरेंस फ्रॉम ऑल द बुद्धिस्ट टेक्स्ट एंड आर्कियोलॉजिकल एविडेंस एंड एवरीथिंग. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट मुगल आर्ट, और इफ यू आर टॉकिंग अबाउट इंडो इस्लामिक आर्ट, और इफ यू आर टॉकिंग अबाउट टेम्पल आर्किटेक्चर, तो आपको उनके पीछे की चीजें पता होनी चाहिए. बट दो यू आर 11th एंड 12th स्टूडेंट्स, सो देर इज नो नीड टू गो इन दैट फील्ड बिकॉज यू आर नॉट स्पेशलाइज्ड इन दैट. वी विल टॉक अबाउट विजुअल इंटरप्रिटेशन. विजुअल मतलब दिखना, और उसको कैसे हम इंटरप्रेट करें, दिखाई हमें क्या चीज दे रही है. आपको सुन के लग रहा होगा ये तो बहुत आसान है कि चीजें जो दिखाई देंगी हम बता देंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है.
हम नहीं बता पाते, बहुत सारी चीजें हमारी रह जाती हैं और हम तरीका हमें नहीं पता होता द वे टू डिस्क्राइब एनी आर्ट वर्क, क्योंकि आर्ट वर्क में बहुत सारी चीजें होती है, कभी एक सिंगल पोर्ट्रेट भी होगा, कभी एक पूरा ग्रुप भी होगा, एक आर्किटेक्चर होगा जो मॉस्क भी हो सकता है, जो टेम्पल भी हो सकता है, जो कोई टूम्ब हो सकता है, कोई स्तूप हो सकता है. हाउ टू विजुअली इंटरप्रेट एंड डिस्क्राइब इट, सो दिस इज वॉट टूडे वी आर गोइंग टू लर्न. सो फर्स्ट पेंटिंग इन फ्रंट ऑफ अस, इट इज फ्रॉम किशनगढ़ मिनिएचर पेंटिंग, राजस्थानी मिनिएचर पेंटिंग का एक सब स्कूल है. और द पेंटिंग इज नोन एज वेरी फेमस पेंटिंग वर्ल्ड वाइड, वेरी फेमस पेंटिंग. इट इज नोन एज राधा बनी ठनी. द कैरेक्टर्स नेम वॉज बनी ठनी एंड शी वॉज पोर्ट्रेड लाइक राधा, दैट्स वाई शी द पेंटिंग इज नोन एज राधा बनी ठनी. अब मैं जो आपको बात बता रहा हूँ कि हमें विजुअली इंटरप्रेट कैसे करना है. सो जब हम बात करेंगे, लास्ट टाइम आई हैड अ वर्कशॉप विद योर रिस्पेक्टिव एंकर, देन उन्होंने भी बताया था कि सर आप इनकी उंगलियां ऐसी हैं, सर हाथों में मेहंदी लगी है, नाक में कुछ पहन रखा है, दुपट्टा ऐसे है. आप भी शायद ऐसे ही बात करेंगे, लेकिन बात आप सही कर रहे हैं, जो दिखाई दे रहा है आप उसको आप बता रहे हैं. हमें दो चीज सीखनी है, एक तो कोई चीज रह ना जाए बताने का तरीका, और दूसरा जिस ढंग से हम बता रहे हैं कौन से वर्ड यूज कर रहे हैं, क्या वर्ड उसके साथ सही जा रहा है कि नहीं. जैसे यहाँ पे देखिए, पॉइंटेड नोज बोल देंगे, पॉइंटेड आईज भी बोल देंगे, पॉइंटेड चिन भी बोल देंगे, तो हर जगह वी कांट यूज द सेम एडजेक्टिव. सो वी हैव डिफरेंट काइंड ऑफ स्पेसिफिक वर्ड्स विच रिलेट टू दिस. तो पहले इसको दो पार्ट में हम बात करेंगे. पहली चीज तो ये कि हमें इसको कैसे आगे बढ़ना है डिस्क्राइब करने के लिए, विजुअल इंटरप्रेट कैसे करना है, सो दैट वी वॉन्ट लूज एनीथिंग, कोई चीज छूट ना जाए. एंड द सेकेंड वी विल यूज फ्यू वर्ड्स. सो जब भी आप इस चीज को देखिए सारे बच्चे, कि जब भी वी विल टॉक अबाउट एनी पेंटिंग और एनी आर्किटेक्चर और स्कल्पचर, इफ दिस इज ओनली वन पीस इन फ्रंट ऑफ यू, लाइक अभी वी डिसकंटिन्यूड आवर सेशन ड्यू टू सम माइनर ग्लिचेस, बट वी आर बैक अगेन. So let me inform you that the session is for class 11th painting. The topic that we were discussing is Indian art and architecture, method of visual interpretation part 2. We have with us our expert, Mr. Ujjwal Ankur. Namaste sir. Sir has already discussed about appreciation of art and also the different types of interpretation. Now as we can see a slide or a PPT on our screens, sir was explaining about this slide where he explained about Bani Dhani Radha, if I'm not wrong. Yeah, sir, you may proceed. Yeah, thank you, Sukhut. You are very right. It's Radha Bani Dhani, and I'm glad that you remember this name. So today's session is successful that a non-artistic background people are also recalling the name of Radha Bani Dhani. So we were talking about the visual interpretation, and I already told that we will start appreciating any kind of art if only one subject is in front of us like this painting, then we will start from top and we will come down like this. So सबसे पहले हम ऊपर में, आपको सबसे पहले जो चीज दिखेगी आप उसको उसके बारे में explain करेंगे, then slowly and steadily gradually you will come downwards. जैसे हमें सबसे पहले यहाँ पे दिख रहा है बहुत हाई एंड फ्लोटिंग फोरहेड है राधा बनी ठनी का, देन बो शेप्ड आईब्रोज इज देयर, धनुषाकार जो आपके आईब्रोज दिखाई दे रहे हैं, एंड अपवर्ड कार्व्ड आईज बनी हुई हैं, बहुत इलोंगेटेड हैं, पॉइंटेड नोज हैं, बल्जिंग लिप्स हैं, बाहर की ओर आई हुई लिप्स दिखाई दे रहे हैं, पॉइंटेड चिन है, सिलिंड्रिकल आपका गर्दन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, देन शी इज वेयरिंग लॉट ऑफ ऑर्नामेंट्स, उंगलियाँ बहुत पतली हैं और क्रीपर्स के तरह बहुत टॉल और बहुत थिन पूरा का पूरा फिगर दिख रहा है. सो दिस वी विल कम लाइक दिस, यू कैन सी दिस पॉइंट्स, इट इज ऑलरेडी मेंशन दैट द होल फिगर इज स्लिम फ्लेक्सिबल टॉल लाइक क्रीपर्स, एंड देन वी विल स्टार्ट फ्रॉम द टॉप. फेस इज लॉन्ग विद द हाई स्लोपिंग फोरहेड, बो लाइक आईब्रोज, द लॉन्ग ड्रॉन आईज कर्व्ड अपवर्ड. If you have notebooks, then jot it down these points, these specific words. If you will use, then it will 100% explain. It will be 100% explanatory and correct explanation will be there. क्योंकि हम बहुत सारी चीजों में, I already told you कि हम बहुत सारी चीजों में एक ही adjective से बहुत सारी चीजों को बोलने की कोशिश करते हैं, which should not be
स्पेशली इन द केस व्हेन यू आर अप्रिशिएटिंग एनी आर्ट. सो कमिंग डाउन, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हेयर लॉक. जो बाल में जो साइड से हमारे कान के पास से जो हेयर लॉक आता है, दैट इज कमिंग आउट एंड दिस इज कम्प्लीटली विजिबल हेयर. सो ये सारी चीजों को हम धीरे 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 टॉप टू बॉटम एक्सप्लेन करते आएंगे, हर एक पॉइंट में लिखते आएंगे और हर पॉइंट का एक्सप्लेनेशन देते जाएंगे. तो हमारी एक पेंटिंग का एक्सप्लेनेशन हम आराम से 2-3 पेजेस में, इफ यू विल टॉक अबाउट एग्जामिनेशन देन ऑल्सो इट इज वेरी बेनिफिशियल, इफ यू आर गोइंग टू प्रेजेंट समथिंग समवेयर देन इट इज ऑल्सो वेरी वेरी बेनिफिशियल, यू आर टेकिंग एनी लेक्चर, यू आर गिविंग एनी वॉट any presentation related to your artwork or your design or any artwork, then it will be very very much helpful for you. So ऐसे करके हम जब आगे बढ़ेंगे तो चीज़ें बहुत आसानी से हो जाएंगी और हम बहुत ज़्यादा लंबा एक long answer question को भी solve कर सकते हैं. अगर same example मैं किसी sculpture का ले लेता हूँ, आपके सामने standing figure है बुद्ध के, the left one is from Gandhar School of Art. I am sure that you know about Gandhar School of Art. And the extreme right is from Mathura School of Art. ये आपके syllabus का part है, तो last में भी मैंने last के आपके कुछ sessions में Gandhar और Mathura बुद्ध को explain किया था आप लोगों के सामने. Again the same pattern, the same grammar will be followed. Visual description है, analytical नहीं है. तो आप अभी ये बात नहीं करेंगे कि सर के ऊपर जो ये जूड़े जैसा जो बन जैसी चीज बनी हुई है उसका इंटरप्रिटेशन क्या है, क्यों बनी हुई है, व्हाई बुद्धा इज हैविंग दिस बिंदी काइंड ऑफ थिंग बिटवीन बोथ द आईब्रोज. अभी वो एनालिसिस हम नहीं करेंगे, हम अभी विजुअल इंटरप्रिटेशन के बारे में बात कर रहे हैं इस क्लास में. सो वी विल अगेन स्टार्ट फ्रॉम टॉप एंड कम, वी विल ग्रेजुअली कम डाउन. सबसे पीछे देखिए, सबसे ऊपर में हेलो लगा हुआ है. तो द गांधार बुद्धा has a circular and plain halo which is placed behind his head. In contrast to Mathura Buddha, his halo is extremely and highly decorated. Then this is called Ushnis. I already told you in the last class. So Ushnis is very well proportionated and protruding from the head. And the Gandhar Buddha, the hair of Gandhar Buddha is in wavy, carved in a wavy form. It's a wavy hair are there, and the Mathura Buddha has curls on his head. Then we will come down. We will talk about the forehead. Then again, a bow shaped eyebrows are there, half closed eyes are there, aquiline nose are there, well cut lips are there. The Mathura Buddha has gold. Has got this circular face, but unlike Mathura Buddha, the Gandhar Buddha has got oval face. Gandhar Buddha आपको muscular दिखाई दे रहे हैं, but Mathura Buddha muscular नहीं दिखाई दे रहे हैं, वो Indian जैसा figure होता है वैसा दिखाई दे रहे हैं. साथ साथ folds जो उन्होंने कपड़े पहने हैं गांधार बुद्ध के, folds बहुत thick हैं. इन कॉन्ट्रास्ट टू मथुरा बुद्धा, उनके फोल्ड्स बहुत थिन हैं, दोनों शोल्डर्स कवर्ड हैं. ऐसे करके आप टॉप टू बॉटम जब आप एक्सप्लेन करेंगे चीजों को, तो सो नथिंग विल बी लेफ्ट एंड यू विल गेट 100% मार्क्स. बहुत बढ़िया मार्किंग होगी. और जैसे हमें लगता है ना, एक अगर आसान भाषा में समझे कि एक स्कल्पचर के लिए या एक पेंटिंग को हम कितना एक्सप्लेन कर सकते हैं, कितना हम 5 लाइन लिख देंगे, 10 लाइन लिख देंगे, 20 लाइन लिख देंगे, बट इट्स रॉन्ग. दिस परसेप्शन इज वेरी रॉन्ग. यू कैन डू अ होल कॉन्फ्रेंस ऑन अ सिंगल स्कल्पचर और अ पेंटिंग द वे आई एम टेलिंग यू. अगर आप उसको लिखने बैठेंगे और एक एक चीज को अगर आप एक्सप्लेन करते चले जाएंगे कि हेलो कैसा है, उसमें क्या बना हुआ है, उष्णीश कैसा है, उसमें क्या बना हुआ है, उर्न मार्क जो बिंदी जैसी चीज है वो कैसी है, फोरहेड कैसा है, ईयर लोब्स इलोंगेटेड ईयर लोब्स हैं बुद्ध के वो कैसे हैं, देन यू विल टॉक. तो ये सारी चीजें जब हम डिस्क्राइब करते जाएंगे, और जो मैंने सबसे पहले ग्रामर बताया था, वॉट क्या है, तो बुद्ध है, उसके बाद वाई क्यों बनाए गए, ऑब्वियसली बुद्ध रिलीजियस प्रैक्टिस के लिए बनाए गए, कैसे बनाए गए, या मटीरियल क्या था, तो ये हमने ब्लैक शिस्ट स्टोन यूज किया है गांधार में, और मथुरा में हमने रेड सैंड स्टोन यूज किया है, और साथ साथ उनकी टेक्निक और जो स्टाइल के बारे में मैंने बात की थी. तो वो फाइनल फिफ्थ पॉइंट को जब आप एक्सप्लेन करेंगे तो टॉप टू बॉटम ऐसे ही एक्सप्लेन करते आ जाएंगे, देन इट विल बी
completely, it will be a complete explanation, a complete visual interpretation what we are discussing today. अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि अगर हमारे पास एक से ज्यादा सब्जेक्ट्स हो, या एक सब्जेक्ट हो फिर सब सब्जेक्ट्स हो, ऑब्जेक्ट्स हो, बहुत सारी पेंटिंग्स हम देखते हैं, कृष्ण रासलीला देखिए आप या कोई भी पेंटिंग आपने देखी, उसमें एक लड़का भी है, उसमें पीछे पेड़ पौधे भी हैं, उसमें झरने पहाड़ भी हैं, तो हाउ वी विल गो. तो उसके लिए आपके सामने एक स्कल्पचर है, दिस इज ऑल्सो फ्रॉम गांधार स्कूल ऑफ आर्ट, एंड बर्थ ऑफ बुद्धा इज narrated in this sculpture. This is the episode of birth of Buddha. You can easily see that a baby Buddha is coming out from the right side of his mother Maya. So Maya, jo unki Buddha ki mother thi, unke right side se miraculously baby Buddha bahar aa rahe hain. To hum isko pehchan lenge ki ye birth of Buddha hai, dikhaya ja raha hai. Again, it's an analytical thing. Agar aap nahi bhi pehchan rahe hain ki exactly episode kya hai, तो आप टाइटल जान के बस एपिसोड का टाइटल बस जानिए, देन स्टार्ट एक्सप्लेनिंग इट इन अ विजुअल वे, बट बेसिकली विजुअल एक्सप्लेनेशन शुड बी देयर. कैसे करेंगे? तो जब बहुत सारे लोग होंगे तो वी विल ट्राई टू फाइंड सब्जेक्ट, मेजर सब्जेक्ट कौन है, मेन सब्जेक्ट कौन है. और मेन सब्जेक्ट नॉर्मली हमारे इंडियन आर्ट में सबसे बड़ा होगा, चाहे वो लेडी फिगर हो या वो मेल फिगर हो, लेकिन मेजॉरिटी यही होगी कि फोकस क्रिएट करने के लिए, सब्जेक्ट बताने के लिए. ये ऑडियो आर्ट तो है नहीं, इसको तो देख के समझना है, तो सब्जेक्ट को सबसे बड़ा बना देते थे. तो यहाँ पे सबसे बड़ा फिगर एक लेडी का है जो सेंटर में प्लेस्ड है, वो है बुद्ध, गौतम बुद्ध की माँ, माया उनका नाम था. तो सबसे पहले हम माया को, माया के बारे में बात करेंगे इन द सेम वे, टॉप टू बॉटम. माया ने हेडगियर कैसा पहना है, माया की आंखें कैसी हैं, नोज कैसे हैं, आईज कैसी हैं, सॉरी आईज मैंने बोल दी, लिप्स कैसे हैं, और फिर उन्होंने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, हाथ कैसा है, किस पोज में खड़ी हैं, शी इज स्टैंडिंग इन शाल भंजिका पोज एंड राइट हैंड इज होल्डिंग द लीव्स ऑफ शाल वृक्ष एंड लेफ्ट हैंड इज रेस्टिंग ऑन द शोल्डर ऑफ हर सिस्टर महाप्रजापति, हर सिस्टर जो जिन्होंने गौतमी, जिन्होंने उनको पाला था, बुद्ध, भगवान बुद्ध को पाला था. तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट को टॉप टू बॉटम आप एक्सप्लेन करेंगे, एंड एक्सप्लेन करने के बाद सब्जेक्ट के राइट में क्या क्या है और फिर सब्जेक्ट के लेफ्ट में क्या क्या है. सब्जेक्ट के पहले राइट में जाएंगे कि माया के राइट में उनकी सिस्टर है, वो किस पोज में खड़ी है, सिस्टर के राइट में कुछ अटेंडेंट्स हैं उनके, वो क्या क्या हाथों में होल्ड करके खड़े हैं, या वो क्या कर रहे हैं, फोल्डिंग हैंड्स में खड़े हैं, हाथ जोड़ के खड़े हैं, या दे आर सर्विंग समथिंग. इन द सेम वे वी विल गो, आफ्टर गोइंग राइट देन वी विल गो टू लेफ्ट. फिर लेफ्ट में जो जो लोग दिखाई दे रहे हैं, अगर आप उनको पहचानते हैं, अगर आप उनका कैरेक्टर जानते हैं, अगर आपने टेक्स्ट का रेफरेंस लिया है, देन यू कैन एक्सप्लेन विद देयर नेम्स. इफ यू डोंट नो, at least explain that at the left side of Maya, the person is standing. He is, by the way, he is Shakra, who is holding golden cloth and receiving baby Buddha. But if you don't know the historical context, then you will talk about ki unke right mein ek insaan khada hai. There is a man shown standing on the right side of Maya. And he is receiving baby Buddha and holding on a cloth. Unke side mein, on his right, there is a man showing, there is a man shown with folded hands. Unke right mein koi aur bhi khada hai, wo kya hai, phir top mein kya hai, phir bottom mein kya hai. Aise karke, you will explain the complete painting or complete sculpture which has subject, sub-subject, objects, sub-objects, aur jaise jaise cheeze aapko dikhai deti jayengi, aap sabko explain karte jayenge. If you won't follow this grammar, this simple grammar, ये chronological order वाली चीज की top to bottom हम आएंगे, फिर right जाएंगे, फिर left जाएंगे, अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो आप explain तो जरूर कर देंगे, but कहीं ना कुछ चीज छूट जाएगी. And if painting or sculpture is not visually present there, then the reader won't able to decipher what exactly you are trying to say. तो ये problem हो जाएगी. Now coming to this few architectures. Architecture का क्या है, यहाँ पे देखिए आप, एक स्तूप भी है, एक स्तूप का लेबल डायग्राम भी है,
there is Taj Mahal mosque or there is a temple, Kandariya Mahadev Khajuraho ka temple hai, Khajuraho temple complex mein Kandariya Mahadev bahut famous temple hai, wo hai. So Islam ko represent karne wala aur Hinduism ko represent karne wala, Buddhism ko represent karne wala, tino maine jo Indian art mein bahut important hai, tino architecture ko maine yahan pe liya hai. उसमें लेट्स टॉक अबाउट दिस टेम्पल. तो जैसे मैंने आपको बताया है कि हम टॉप टू बॉटम स्कल्पचर या पेंटिंग को एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद फिर हम उसके राइट वाइल्ड साइड में जाएंगे, सब्जेक्ट के राइट साइड में एंड देन सब्जेक्ट के लेफ्ट साइड में. यहाँ पे व्हाट वी विल डू, वी हैव ऑप्शन, या तो हम टॉप टू बॉटम वैसे ही आए, सबसे ऊपर क्या है इस टेम्पल के और उसको क्या कहते हैं, देन यू विल लर्न द टर्मिनोलॉजी एज वेल. सबसे ऊपर क्या है उस शेप को क्या कहते हैं, उसके नीचे क्या है उस शेप को क्या कहते हैं, उसके नीचे क्या है उस शेप को क्या कहते हैं. या तो हम ऐसे आए, अदरवाइज हम मंदिर में जैसे जाते हैं हम वैसे जाएंगे. लाइक ये जो टेम्पल है, सबसे पहले हम जहाँ पे जाएंगे, अगर फिजिकली हम वहाँ पे प्रेजेंट हैं, तो हम सबसे पहले जहाँ पे जाएंगे हम उस जगह को क्या कहते हैं वो जान लें, वो कैसा दिख रहा है वो जान लें. देन वी विल हैव स्टेयरकेस, हम स्टेयरकेस से ऊपर जाएंगे, वो जगह क्या कहलाती है उसकी टर्मिनोलॉजीज जान लें और फिर वो कैसी दिख रही है वो जान ले. ऐसे करते करते आप धीरे धीरे टेम्पल आर्किटेक्चर का या इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर का या बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का, आप सारे आर्किटेक्चर्स की टर्मिनोलॉजीज जान जाएंगे और साथ साथ उन टर्मिनोलॉजीज को कैसे वहां पे बनाया गया है उसको आप एक्सप्लेन कर पाएंगे, जिसको हम अगेन कहेंगे विजुअल इंटरप्रिटेशन ऑफ अ टेम्पल आर्किटेक्चर और एनी आर्किटेक्चर. तो यहाँ पे हम करके देखते हैं. सबसे पहले जब हम मंदिर में जाएंगे तो सबसे पहले हम इस एरिया में, इस एरिया के नीचे हम वहां पे पहुंचेंगे. देन वी विल मूव टू दिस एरिया, देन वी विल मूव टू दिस एरिया. तो ये एरिया, ये जो एरिया आपको यहाँ पे एनोटेशन में दिखाई दे रहा होगा, मैं ड्राइंग करके दिखा रहा हूँ, इस एरिया से सबसे पहले हमारा संपर्क होता है. देन वी गो टू द मेन आइडल, जो मेन भगवान जहाँ पे रखे हुए, भगवान की मूर्ति जहाँ रखी हुई है, फिर हम वहां पहुंचते हैं. तो हम सबसे पहले जानेंगे कि ये क्या कहलाता है. तो दिस एरिया इज नोन एज मंडपा, द कंप्लीट एरिया इज नोन एज मंडप. मंडप में यहाँ तीन मंडप आपको दिखाई दे रहे हैं, तो एक हो जाएगा अर्ध मंडप, एक हो जाएगा पूर्ण मंडप, एक हो जाएगा भोग मंडप. व्हेन यू विल लर्न अबाउट टेम्पल आर्किटेक्चर देन दीज टर्मिनोलॉजीज विल बी वेरी, यू विल बी फेमिलियर विद दीज टर्मिनोलॉजीज. अभी क्या है कि आप जाइए और बताइए कि हाँ देर, आप थोड़ा सा तो जानना पड़ेगा, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा कि मंडप ऐसा दिखता है कंडरिया महादेव टेम्पल. देन वी विल गो टू अंतराल, अंतराल ऐसा दिखता है. देन वी विल गो टू गर्भगृह, गर्भगृह जहां पे भगवान को रखा जाता है, जहां पे मेन आइडल रहे जाते हैं, तो गर्भगृह कैसा दिख रहा है. प्रदक्षिणा पथ, द सर्कम एम्बुलेंस, जो हम जिसपे परिक्रमा करते हैं वो प्रदक्षिणा पथ कहलाता है. तो हाउ प्रदक्षिणा पथ इज बिल्ट देयर, उसके अंदर कुछ पेंटिंग बनाई गई है या कार्विंग की गई है या कैसे है, जो भी चीजें आपको दिखाई दे रही हैं वो आप कीजिए. उसके बाद गर्भगृह के ऊपर जो ये वाली जो जगह दिखाई दे रही है, जो किसी भी टेम्पल में सबसे ऊंची होती है, दिस इज कॉल्ड शिखर. तो शिखर नॉर्थ इंडियन टेम्पल में दिस इज कॉल्ड शिखर. तो शिखर कैसा है, शिखर में छोटे छोटे श्राइन्स भी बने हुए हैं, छोटे छोटे और भी छोटे छोटे शिखराज बने हुए हैं, उसको कहते हैं उरुश्रृंग. उरुश्रृंग बने हुए हैं, तो शिखर इज डेकोरेटेड विद लॉट ऑफ उरुश्रृंग्स. तो हम ऐसे करके धीरे धीरे सब चीजों को एक्सप्लेन कर देंगे. उनके ऊपर में जो गोल सा बना हुआ है उसको आमलक कहते हैं, एक कलश रखा हुआ है जिसे हम कलश कहते हैं. तो टर्मिनोलॉजीज को ढूंढिए और उन टर्मिनोलॉजीज को एक्सप्लेन कर दीजिए. जैसे जैसे आप मंदिर में या मस्जिद में या स्तूप में अंदर जा रहे हैं, वैसे वैसे आप उन चीजों को एक्सप्लेन कर सकते हैं. दिस कैन बी वन ऑफ द वेज, और वी कैन नॉर्मली कम फ्रॉम टॉप टू बॉटम, कि सबसे ऊपर कलश है, देन देयर इज आमलक, देन शिखर, शिखर इज अडॉर्न विद उरुश्रृंग, एंड बिहाइंड दैट, उसके जस्ट नीचे, बीनीथ दैट देयर इज अ गर्भगृह विच इज डार्क और विच इज वेरी बिग और विच इज वेरी स्मॉल, जैसा भी जिस भी टेम्पल का आपको जैसा दिखाई दे रहा है. आइडल कैसे दिख रहे हैं, अब वहां पे आइडल होंगे जो भगवान की मूर्ति होगी, अगेन भगवान की मूर्ति, जैसे आपने बुद्ध को एक्सप्लेन किया है, जैसे आपने राधा बनी ठनी को एक्सप्लेन किया है, वैसे ही उन मूर्तियों को भी आप एक्सप्लेन कर देंगे. So it is lengthy, undoubtedly it is lengthy, but yes, you a pura ka pura temple, pura ka pura sculpture, pura ki puri painting, you can easily explain, you can easily do visual interpretation of that. Let's move to next slide, and this is
some label diagram of Sachi stoop, the great stupa of Sachi. So Sachi का जो great stoop है, आप उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी तो लेंगे ही जब आप पढ़ेंगे उसके बारे में. And then what I was telling you, come from top to bottom. तो सबसे ऊपर जो है छत्र है. छत्र जो है वो तीन स्टेप्स में बनाए गए हैं. तो छत्र लिखिए, द टॉप मोस्ट पार्ट ऑफ द स्तूपा इज नोन एज छत्र. एंड वी कैन इजिली द छत्र ऑफ द ग्रेट सांची स्तूपा इज इजिली विजिबल एट द टॉप ऑफ द स्तूप. वो छत्र दिख कैसा रहा है, तीन स्टेप्स हैं उसमें. देन वो दैट छत्र इज प्लेस्ड ऑन हर्मिका, उसको हर्मिका कहते हैं. देन द हाफ जो अर्धा अंडाकार जो है, जो टूम्ब काइंड ऑफ स्ट्रक्चर है, दैट इज नोन एज अंड, उसको हम अंड कहते हैं. देन अगेन आई ऑलरेडी टोल्ड यू द सर्कम एम्बुलेंस, जिसपे हम परिक्रमा कहते करते हैं, उसको हम प्रदक्षिणा पथ कहते हैं. तो देर आर टू प्रदक्षिणा पथ, एक तो हम सीढ़ियों से ऊपर चढ़ के जाते हैं और वहां घूम रहे हैं, और एक सीढ़ी के नीचे, दो जगह से हम पूरी परिक्रमा कर रहे हैं. सो वट आर यू विटनेसिंग, दैट आई एम कमिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम, द छत्र, देन हर्मिका, देन अंड, देन अपर प्रदक्षिणा पथ, देन सोपान, सोपान इज द स्टेयर केस. Then you will come down to lower Pradakshinapath, and then there are four Toran Dwars, Toranas. Toran मतलब द्वार होता है, जो बहुत बड़े बड़े gateways होते हैं उसको हम Toran कहते हैं. तो Toran यहाँ पे बने हुए हैं, जिसमें तीन frets बने हुए हैं, उनके आगे कैसे sculptures हैं, उनके पीछे कैसे sculptures हैं. और बाहर आप जब आप आ जाते हैं तो जो boundary है, that is known as Vedika. तो ऐसे करके we can explain the complete architecture. Either it is Taj Mahal, which is in your course, or it can be the whole Qutub Minar complex, it can be Humayun tomb, it can be any architecture related to Mughals, related to Islamic art, or related to Buddhist art, or related to any temple. Either it is South Indian temple, or Central Indian temple, or Eastern Indian temple, Konark hai, ya Lingaraj temple hai, jo Odisha mein hai. Or you can talk about the temples which was found in Jammu Kashmir wala area, yeah, anywhere. So basically I am dealing with the grammar of visual interpretation, and you should know that this grammar is not bounded, or it is not coming under only under the periphery of Indian art. Aisa kuch nahi hoga ki hum Indian art ko hi aise explain kar sakte. We can explain any kind of art, wo world art ho, वो वेस्टर्न आर्ट हो, अफ्रीकन आर्ट हो, किसी भी तरह की पेंटिंग्स अगर आपको दिखाई देती है, उसमें अगर एक फिगर होता है, एक पोर्ट्रेट होता है, देन अडॉप्ट दैट वेरी ग्रामर, कम टॉप टू बॉटम. स्कल्पचर भी वैसा होता है, कम टॉप टू बॉटम. अगर वहाँ पे पूरा का पूरा सब्जेक्ट है, पूरा का पूरा नैरेटिव है, पूरा एक एपिसोड दिखाया गया है, तो आप उसको सब्जेक्ट को ढूंढिए. सब्जेक्ट सबसे बड़ा बना होगा नॉर्मली, मेजोरली. और सब्जेक्ट को टॉप टू बॉटम एक्सप्लेन करके, सब्जेक्ट के राइट में क्या क्या चीज़ें दिख रही हैं, लेफ्ट में क्या क्या चीज़ें दिख रही हैं, और फाइनली आप ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर सकते हैं कि कुछ चीज़ें ऊपर में लिखी भी गई हैं. इंडस वैली सील्स देखेंगे अगर आप, तो उसके ऊपर कुछ स्क्रिप्ट्स लिखे गए हैं. तो ऐसे करके आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं. इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक बहुत अच्छा, बहुत मेरे पास एक रेप्लिका है. लास्ट सेशन में बच्चे बोल रहे थे कि आप उसको दिखा के बताइएगा. So I have that replica with you. This is known as Priest King. This is, I think it's visible to you. This is known as Priest King. आप लोगों को सब पता होगा. You can again talk कि सबसे ऊपर में कौन सी चीज दिख रही है. Then you will come, आंखें कैसी दिख रही हैं, eyebrows कैसे दिख रहे हैं, nose कैसा था, which is broken now. Visual interpretation में जो चीज टूट भी गई है, आप उसके बारे में बताएंगे, क्योंकि आपको टूटी हुई चीजें ही दिख रही हैं. टूटी हुई चीज दिख रही है तो आप बताइए कि द नोज इज ब्रोकन, लिप्स वेल कट लिप्स बट वेरी वेलॉप्चुअस, बहुत मोटे मोटे लिप्स बने हुए हैं. अगर आप पास से देखेंगे तो इसमें पैरेलल लाइंस में, पैरेलल वर्टिकल लाइंस में बने हुए इनके बियर्ड आपको दिखाई देंगे. देन देर आर ट्राईफॉयल मोटिव, तीन ट्राईफॉयल मोटिव, इनके जो शॉल जैसा ड्रेपरी है, आमलेट पहन रखा है इन्होंने, एंड द लोअर पार्ट ऑफ दिस बॉडी इज ब्रोकन, लोअर पार्ट ऑफ प्रिस्ट किंग This sculpture is broken. तो अगर कोई sculpture आपके सामने है, अगर आप छू सकते हैं या उसका three dimensional rotation कर सकते हैं, तो आप ऊपर से नीचे तक, आगे से पीछे तक सब कुछ describe कीजिए. अगर नहीं है, केवल photograph है, तो you can talk about like we discussed about Bani Thani, we will we discussed about Buddha. तो वैसे ही आप इन चीजों को
डिस्कस कर सकते हैं. तो आई थिंक कि हम कुछ क्वेश्चंस ले लें या कोई और क्वेरी हो. दिस इज द वे वी कैन डू द विजुअल इंटरप्रिटेशन ऑफ एनी आर्ट वर्क. Yeah, sir. It was a really interesting session, and I would like to inform you that we are left by the last 4 minutes. In case if you want to add anything regarding the session, or you want to provide any homework related to the subject. Yeah. So if we don't have any question or a query, then your homework is that, or your assignment is that, कि आप label diagram कीजिए दो तीन. एक तो आप ना तीन चीजों को चूज कीजिए. एक ऐसी पेंटिंग और स्कल्पचर जिसमें सिंगल सब्जेक्ट हो, एक ऐसी पेंटिंग और स्कल्पचर जिसमें पूरा का पूरा नैरेटिव हो, पूरा एपिसोड बताया गया हो, और कोई भी एक आर्किटेक्चर अपने मन से. आप इन तीनों को लेबलिंग कीजिए कि सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है. आईज लिखिए, आईज के सामने आई कैसे दिख रही है वो लिखिए, लिप्स कैसे दिख रहे हैं वो लिखिए, ऑर्नामेंट्स कैसे दिख रहे हैं वो लिखिए. टॉप टू बॉटम आइए, पहले आप लेबलिंग कर लीजिए वर्ड्स में, पॉइंट्स में, एंड देन फॉलोइंग दोज लेबल्स यू शुड राइट इट इन अ एसे फॉर्म. आप फिर उसका सेंटेंस बनाइए. पीपल हु आर नॉट दैट मच कंफर्टेबल विद इंग्लिश और एनी पर्टिकुलर लैंग्वेज, इफ दे विल फॉलो दिस थिंग, दिस एक्सरसाइज, द राइटिंग स्किल विल बी वेरी प्रोफिशियंट एंड यू विल ईजी टू, इट विल बी वेरी ईजी टू राइट बेसिकली. अगर आपको इंग्लिश में या हिंदी में प्रॉब्लम है तो आप पॉइंट्स में लिखिए और फिर उन पॉइंट्स के छोटे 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 सेंटेंसेस बना दीजिए. देन ऑटोमेटिकली योर एसे विल बी कंप्लीटेड एंड योर विजुअल इंटरप्रिटेशन विल बी कंप्लीटेड. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज़ क्लास. Yes, sir. As we are reaching towards the winding up of the session, I would like to inform all our viewers out there that in case if you have any doubts regarding the subject, feel free to contact us at our toll-free number. That is 8800440559. For this session, we were discussing about class 11th painting, and our topic was Indian Art and Architecture, Method of Visual Interpretation, Part 2. So here we had with us Mr. Ujjwal Ankur. Thank you, sir. Thank you so much for being here and enlightening us about the important aspects of this core area. Thank you, sir. Thank you so much, Simran. Thank you. Yeah, I would also like to inform my audiences that in case if you have any doubts, and apart from toll-free number, we also have our official mail ID for class 11. That is dth.class11@ciet.nic.in. Besides that, you can also explore the website of CIET and CERT. Stay tuned to NCRE. We are winding up this session, but after that we have another session for class 12th, that is based on physics and laws of motion, part 2 is our topic for the day. Stay connected to NCRE. Namaskar.